অত দিনাজপুর জেলার গোয়ালপখুরের প্রাক্তন বিধায়ক রমজান আলীর স্মৃতিতে রমজান আলী মেমোরিয়াল ক্রিকেট টুর্নামেন্টের সূচনা হলো শুক্রবার এদিন প্রয়াত রমজান আলী ও হাফিজ আলম শাইরানির তার ছবিতে মাল্যদান করেন উপস্থিত নেতৃত্বরা এবছর এই টুর্নামেন্টে তিরিশতম বর্ষে পা দিল এদিন চাকুলিয়ার শীর্ষে মাদ্রাসা ময়দানে এই টুর্নামেন্টের উদ্বোধনী পর্বে উপস্থিত ছিলেন রমজান আলীর কন্যা নাজিয়া আলী ফাতেমা কংগ্রেসের ব্লক সভাপতি একরামুল হক মুক্তার আলম নিজামুদ্দিন সহ অন্যান্যরা এই টুর্নামেন্টে অংশ নিয়েছে চব্বিশটি দল আগামী দু ব্যাপী চলবে এই টুর্নামেন্ট এই খেলায় শুভ উদ্বোধন করেন নাজিয়া আলী ফাতেমা কখনো ব্যাটিং কখনো আবার বোলিং করে তাক লাগিয়ে দিলেন ক্রিকেট খেলায় ক্রিকেট খেলা দেখতে ভিড় জমিয়েছিলেন অসংখ্য সাধারণ মানুষ নবীন সবাই ছিলেন রমজান সাহেবের সঙ্গে রাজনীতি করেছেন রাহিদ আহমি সৌরভ আলম পাঞ্জিপাড়া উনি ছিলেন হয়তো চলে এই খেলার পরিচালন কমিটি যে উদ্যোগ এবং যে সমস্ত ছাত্র পক্ষ থেকে আমাদের মাঠে এসে

मेरा नाम नाज़िया तो अली फातमा आज हम लोग यहाँ सब जमायत हुए हैं क्योंकि मरहूम रमज़ान अली साहब में उनकी बड़ी बेटी नाज़िया अली फातमा उन्नीस से ये खेल का आगाज़ हुआ है पूरा रमज़ान अली टूर्नामेंट ये खेला जाता है उसी हर साल के तरह इस बार भी खेला जा रहा है इसका आज से ओपनिंग हुआ है ये खेल कंटिन्यू चलेगा दिसंबर जनवरी फ़ाइनल में जाके जनवरी ये खेल का फाइनल होगा जनवरी हाँ, रमज़ान अली साहब मेरे वालिद और मेरे चचा हफीज़ आलम सैरानी साहब एक्स मंत्री रह चुके हैं उनके स्थिति में ये खेल खेला जा रहा है चलेगा। पूरा जनवरी तक चलेगा ये हर जगह से हमारा के बंगाल से बिहार से जो इच्छुक होते हैं सबको यहाँ के पार्टिसिपेट करते हैं हम लोग सबके लिए वेलकम करते हैं जिनके अंदर शौक है स्पोर्ट्स को लेके जो मतलब खेल से जुड़ा रह के हमारे इलाके को भी कुछ अपना दिखाना चाहते हैं जो उनसे कुछ सीख मिले हमारे इलाके में भी ताकि आगे जो बच्चे जो बड़े होंगे तो उन लोग भी इस सब से इन्वॉल्व होके अपने आप को वो प्रदर्शन दे सके हो सकता है जो यहाँ का बच्चा तो भी इंडियन टीम में जा सके ये सब चीज़ का मिल के सब क्रिकेट मतलब स्पोर्ट्स को हम लोग सपोर्ट करते हैं पार्टिसिपेंट है 26 टीम मिलके ये खेल होगी और मैं हमारे इलाके से जितने भी लोग हैं चाहे ग्वालपोखर वन हो टू हो बिहार हो जितने भी हो सबसे मैं आह्वान जनाती हूँ जो आप लोग सबको ज़्यादा से ज़्यादा आइए और हम सबको ख़ास करके पार्टिसिपेंट लोग को आप लोग जो है थोड़ा ये कीजिए क्या कहते हैं उसको सपोर्ट कीजिए ताकि वो लोग अच्छा से अच्छा अपना प्रदर्शन दे सकें और हमारे चकोलिया का नाम हो सके खिलाड़ी लोग जो है इतना ज़्यादा मतलब मोटिवेट हो जो वो लोग अगला बार भी आए तो इससे ज़्यादा तैयारी के साथ आए यही बात